नमस्ते, मेरा नाम नीतू राय है। मैं आपका पॉल डिक्शनरी चैनल में स्वागत करती हूँ। आज हम जानेंगे कि स्नोर का क्या मतलब होता है, जो कि हमारे सब्सक्राइबर द्वारा पूछा गया है। अगर आपको कुछ पूछना है तो आप कमेंट में पूछ सकते हो। तो चलिए स्नोर का अर्थ जान लेते हैं। स्नोर का अर्थ भरना, खर्राटा लेना, खर्राटे लेना, सोते सोते चूकना होता है। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया तो लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिए। फिर मेरा दिल गार्डन गार्डन हो जाएगा।